बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल मास्टर इमरान। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर रोज़ कुछ ना कुछ आपके नया लेके हाज़िर होते रहते हैं, तो आज भी एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो सबसे पहले तो मैं दोस्तों से माज़रत ख्वाह हूँ कि तकरीबन एक हफ़्ते से मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। वो दरअसल ऑफिस की वजह से कुछ काम थे, तो उधर बिज़ी थे, तो इस वजह से मैं कोई वीडियो नहीं बना सका आपके लिए। तो दोस्तों, इंशाल्लाह अब जो है रेगुलरली जो है आपके लिए वीडियो कोई ना कोई आती रहेगी। तो आज दोस्तों एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हुआ हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि अक्सर आपने सुना कोई नात वगैरह सुनते होंगे या सॉन्ग वगैरह सुनते होंगे, तो जिसके अंदर आपको बेस महसूस होती है और साउंड वगैरह महसूस होता है, इको महसूस होती है। तो आज उसी एक मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल से ही एक इको आवाज़ कैसे निकाल सकते हैं और एक अपनी वीडियो को अच्छी वॉइस ओवर किस तरह दे सकते हैं। तो आज के वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल टेक्निकल मास्टर इमरान को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। चलो आइए दोस्तों, मैं उस ऐप के बारे में आपको बताता हूं कि वह ऐप कौन सी है कि जिसके अंदर जो है आप इको अपनी वॉइस को है जो है चेंज कर सकते हैं और आपको मैं थोड़ी सी आवाज़ भी वहाँ पर सुनाने की कोशिश करता हूँ, अगर ऐप के जो है माइक्रोफोन इसके साथ कंपेटेबल हुआ तो आइए मैं दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों ये ऐप जो है आपको प्ले स्टोर से बड़ी आसानी से मिल जाएगी। आपने अपने प्ले स्टोर को कर लेना है ऑन और यहाँ पे आपने टाइप करना है ECHO इको, और जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस जो है आपको वीडियो के सामने जो है वो नज़र आ जाएगा। तो इस ऐप को दोस्तों आपने कर लेना है इंस्टॉल। ये बिल्कुल ज़्यादा बड़ी फ़ाइल नहीं है, ये जस्ट कुछ ही KB की फ़ाइल है। आपने इसको डाउनलोड कर लेना और इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद कुछ आपने सेटिंग करनी है। सेटिंग करने के बाद जो है आपने इसके ऊपर वर्किंग करनी है। वो कैसे करनी है आइए मैं आपको बताता हूँ। मैंने ये ऐप इंस्टॉल की हुई है। तो सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, ये देखिए बड़ा कोई मुश्किल डिफ़िकल्ट ये ऐप नहीं है, बिल्कुल ही इजी ऐप है और इसमें वर्किंग करने में आपको सिखाता हूँ कि आपने किस तरह काम करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपने इस ऐप की जाना है सेटिंग के अंदर और सेटिंग में जाने के बाद आपने यहाँ पे इसका इको वॉल्यूम जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। कोशिश करें अगर आपने वीडियो के लिए बैकग्राउंड म्यूज़िक के लिए आपने वॉइस ओवर करनी है तो उसको आप 10% पे रखेंगे और उसके बाद सबसे लास्ट पे है इको डिले ऑप्शन, इसको आप जो है 2 सेकंड पे रखेंगे। ठीक है, अगर आप अपनी चॉइस के लिए या अपनी पसंद के लिए कोई गाना वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हैं या कोई नात वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हैं, उसके लिए आपको थोड़ा सी इको चाहिए तो आप इसकी परसेंटेज आगे बढ़ते जाएंगे और आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। उसके अलावा इसमें आपने यहाँ पे रिकॉर्ड बटन की जो है ऑप्शन इको इफेक्ट है, इसको आपने ऑन कर लेना है और कार्ड ऑप्शन भी है टैप टू रिकॉर्ड, इसको ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जस्ट ये जो माइक्रोफोन बना हुआ है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपने अपनी वॉइस ओवर कोई भी करनी है यहाँ पे, क्यों ये इस पर अभी अवेलेबल नहीं है कि रिकॉर्डिंग के दौरान ये चले, लेकिन आपने ऐसे ही करना है माइक्रोफोन के अंदर इसको करके तो आपने इसको जो है वो रिकॉर्ड करना स्टार्ट करना है। जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाए तो आपने इसको ये इसी बटन के ऊपर स्टॉप करना है। जैसे ही आप इसको स्टॉप करेंगे तो आपकी एक वीडियो ऑडियो जो है वो चलनी ऑटोमेटिक शुरू हो जाएगी ताकि आप चेक कर सकें कि आपका इसका ऑडियो साउंड किस तरह आपको महसूस हो रहा है। उसके बाद जब आपकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाए तो ये ऊपर स्टार है, इसके ऊपर आपने लाजमी क्लिक करना है, अदरवाइज़ आपकी जो है वॉइस वो सेव नहीं होगी। इसके ऊपर सेव जैसे करेंगे तो ये सीखेंगे सेव टू रिकॉर्डिंग। ठीक है, ये मेरी वीडियो सेव रिकॉर्डिंग के अंदर होगी, तो आपने फिर इस 3 डॉट के ऊपर आना है और यहाँ पे रिकॉर्डिंग के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे देखिए आपकी रिकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आ जाएगी। आपने जो अभी रिकॉर्ड की होगी उस रिकॉर्ड को सिलेक्ट करके नीचे सेव की ऑप्शन है, इसको आपने सेव कर लेना है। आपने सेव विद इको इफेक्ट ही करना है और इसको आपने यहाँ पे सेव कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसको सेव करेंगे तो ये आपकी फ़ाइल जो है डाउनलोड में चली जाएगी। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ी सी आवाज़ चला के भी, जो मैंने पहले रिकॉर्डिंग की हुई है, तो यहाँ पे मैं आपको शो करवा देता हूँ। ये देखिए ये डाउनलोड का फोल्डर है और डाउनलोड फोल्डर के अंदर ये इको का फोल्डर बना पड़ा है। ये देखिए यहाँ पे मैंने एक पहले रिकॉर्डिंग की थी। ठीक है, इसको यहाँ पे सॉरी इस पर नहीं चल रही है,
तो आप इसको यहाँ पे आपकी वो रिकॉर्डिंग जो आके वो सेव हो जाएगी। तो आप बड़े इजीली तरीके से अपने किसी भी वॉइस को जो है वॉइस ओवर चेंज करके तो आप इको साउंड बना के तो आप अपनी नातें भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और आप अपने सॉन्ग वगैरह भी रिकॉर्ड करना चाहें तो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल टेक्निकल मास्टर इमरान को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहें। दुआ में याद रखिए, नेक्स्ट किसी और वीडियो मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।